रहीम अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करना सारे दोस्त भरा ठीक ठाक होने जरा बाजे होंगे। तो मैं तो अपना वीर सजाद सन पंजाबी है अपना चैनल है, तो इनू फॉलो कराया करो। वीडियो जी ज़्यादा तो ज़्यादा वेख्या करो, तो लाइक शेयर कमेंट जोड़ा ना वो भी टिका के करा करो। तो मैं कि चलो तो ऐसा एक छोटी जी वीडियो बना लीए, तो दोस्त भरावां नाल जोड़ा ना शेयर करांगे असीं इंशाअल्लाह। तो उम्मीद है कि जी पसंद आएगी सारे दोस्त भरावां। तो जुम्मे का टाइम है, तो जुम्मा शुरू होने वाला, तो मैं कि चला दोस्त भरावां नाल जोड़ा अज के अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह हय्य अलल फलाह हय्य अलल फलाह अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर ला इलाहा इल्लल्लाह। दोस्त भरा अजान खत्म हो गई माशाअल्लाह। बहुत प्यारा दिन है अज साडा, बारिश भी हुई है, तो धुप भी जी माशाअल्लाह निकली है। तो मैं चलो दोस्त भरावां नाल वीडियो भी शेयर कर लाँगे इस बहाने अज की। तो अज तो हुणे नहीं खैर है, क्योंकि जुम्मे की है तो हफ्ते वाले दिन होएगी इंशाअल्लाह। तो जो कुछ भी है कि वो अजान हो रही सी, मुकम्मल नहीं सी होने दी, तो फोन आ गया से, तो वो सुने तो फिर वो बाद फिर अजान शुरू हो गई। मैं कि चलो वीडियो अल्लाह का पाक का नाम आना चाहिए। सारे दोस्त भरावां ने भी जाने सदका जारिया समझ के शेयर करो, कमेंट करो, फॉलो करो, सारा कुछ करो। तो बहुत प्यारा नाम से तो ऐसा मैं चलो वीडियो बना लीए, तो वीडियो बना के तो फिर जी सारे शेयर शुरू करांगे। तो उम्मीद है कि जी साड़ी वीडियो सारे दोस्त भरावां नूं बहुत पसंद आएगी। तो ना भी आए तो तब करो, साडे मजदूर भरा वास्ते। बाकी सारिया गल्लां तो होंदियां वालियां रहनियां इस तरह, तो सारा कुछ चलता रहेगा। तो होर इस तो अगे होर बंदा की कह सकता, जदों जिस वीडियो के अल्लाह पाक का नाम आ रहा हो तो फिर बंदा गल करे, ये समझा दिओ दो हत्थों नाल। अल्लाह हाफिज़।